सर्दियों का मौसम स्टार्ट होने वाला है और इस मौसम में बहुत से लोगों को खांसी जुकाम की जो है समस्या बनी रहती है। तो अगर आपको भी बार बार खांसी की समस्या होती है तो आप सीतोपलादी चूर्ण एक एक चम्मच सुबह शाम शहद के साथ लेना स्टार्ट कीजिए। अगर खांसी के साथ आपको कफ निकलता है, बलगम भी आता है, तो इसमें 20 ग्राम टंकण भस्म ऐड कर लीजिए। ये आपके कफ को गला के और बॉडी से निकाल देगा। साथ में अगर आपको बहुत ज्यादा छींके आती है या जुकाम भी रहता है तो व्योसादी वटी 4-4 गोली दिन में 3 से 4 बार गर्म पानी के साथ लीजिए। कुछ दिन इस्तेमाल कर लीजिए, आप देखेंगे आपकी पूरी सर्दियां बड़ी ही अच्छी निकल जाएगी। ना आपको कभी खांसी होगी, ना जुकाम होगा, किसी भी तरह की कोई एलर्जी भी नहीं होगी। ऐसी और वीडियोस के लिए फॉलो कर लीजिए।